चाय में चीनी ना हो तो पीना बेकार है। चाय में चीनी ना हो तो पीना बेकार है, और साथ में लड़की ना हो तो जीना बेकार है। ठंड में चाय पियोगे तो ठंडी नहीं लगेगी। ठंड में चाय पियोगे तो ठंडी नहीं लगेगी, और साथ में जान के पास सुतोगे तो गर्मी लगेगी, तो गर्मी लगेगी।